एक शहर में बाप बेटा रहते थे। बाप का नाम जगदीप शर्मा और बेटे का नाम रोहित था। जगदीप पेशे से एक बिजनेसमैन था। रोहित जब छोटा था तभी उसकी माँ उन्हें छोड़कर चली गई थी। इसलिए जगदीप बिजनेस में व्यस्त रहने के कारण रोहित पर ज्यादा ध्यान नहीं दे पाया। धीरे धीरे रोहित गलत संगत में पड़ गया। वो हर रोज अपने दोस्तों के साथ पार्टी करता और देर रात घर आता था। ये देखकर जगदीप बहुत परेशान रहता था। जगदीप का एक दोस्त गांव में अपने परिवार के साथ रहता था। उसने सोचा कि अगर रोहित गांव चला जाए तो वो बुरी संगत से दूर हो जाएगा। उसने रोहित से गांव जाने की बात की। रोहित बोला, ठीक है पापा, लेकिन मैं कुछ ही दिनों के लिए जाऊंगा, फिर वापस आ जाऊंगा। जगदीप मान गया। रोहित अपने कपड़े बैग में डालता है, बैग उठाता है, अपने पापा से मिलता है और गाड़ी में बैठकर गांव की तरफ निकल जाता है। कुछ ही देर में वो गांव पहुंच जाता है और अपने पापा के दोस्त के घर जाता है। वहां उसका स्वागत होता है। पापा का दोस्त उसे अपनी पत्नी सरिता और बेटी टीना से मिलवाता है। वे उसे बैठने को कहते हैं और पानी देते हैं। सरिता और टीना रसोई में जाकर खाना बनाती हैं। सभी मिलकर साथ में खाना खाते हैं। फिर टीना रोहित से कहती है, मैं कल तुम्हें अपना गांव दिखाऊंगी। और सब सो जाते हैं। सुबह टीना रोहित को उठाती है और गांव घुमाने ले जाती है। सबसे पहले वे बाग में जाते हैं। पेड़ों पर ढेर सारे फल लगे होते हैं। ये देखकर रोहित बहुत खुश होता है। फिर वे पार्क में जाते हैं। वहां लोग कसरत कर रहे होते हैं और बच्चे झूले झूल रहे होते हैं। ये देखकर रोहित को बहुत अच्छा लगता है। इसके बाद वे खेतों में जाते हैं। किसान फसलों को पानी दे रहे होते हैं और ठंडी हवा चल रही होती है। ये सुंदर नज़ारा देखकर रोहित और टीना खुशी से नाचने लगते हैं। फिर दोनों गांव के मेले में जाते हैं। लोग झूले झूल रहे होते हैं और कुछ लोग खाने पीने में लगे होते हैं। रोहित और टीना भी झूले का आनंद लेते हैं। इसके बाद वे चौपाल पर जाते हैं, जहां बुजुर्ग लोग बैठकर बातें कर रहे होते हैं। उन्हें देखकर रोहित को अपने पापा की याद आ जाती है। दोनों घर वापस आ जाते हैं। रोहित तुरंत अपने पापा को फोन करता है और कहता है, पापा, मैंने आपको बहुत परेशान किया है, मुझे माफ कर दीजिए। अब मैं कभी भी बुरी संगत में नहीं जाऊंगा। जगदीप ये सुनकर बहुत खुश होता है और कहता है, बेटा, मुझे तुम पर गर्व है।